एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़की थी दीवानी सी भैया, बेगानी सी मस्तानी सी। एक नाले पे नल के नीचे एक लौंडे को पत्र लिखा करती थी। कुछ कहना था उसको भैया, मतलब भैया नहीं कहना था, कुछ कहना था उसको। जब भी पंचायत की बैठक में मिलते यही पूछा करती थी, यही पूछा करती थी, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा?